इसी में आप एक तो हम ये लगा रहे थे कि इसके ऊपर जो ये हमारा मेन ये था, इसी के अंदर हम काम कर रहे थे। अब मैं यहाँ से एस्पेक्ट रेशो चेंज कर देता हूँ कि मुझे किस टाइप का कोई भी चाहिए प्रीसेट्स। यहाँ पे जाके ये चूज़ किया, कंफर्म किया, एंड यहाँ पे आके बैकग्राउंड सर्च करता हूँ। मेरे पास में बैकग्राउंड्स आ जाएंगे काफ़ी। आजकल ग्रिड बैकग्राउंड बहुत चले हुए हैं इस टाइप से, इनको बोलते हैं ग्रिड, जो लाइंस आती हैं ये, ठीक है, इनको ग्रिड इफेक्ट बोला जाता है। तो इसमें से मैं एक उठा के अप्लाई कर दूंगा यहाँ पे। जो भी कोर्स कर रही हूँ, क्योंकि मैं घर बैठ। तो अब मैं इसमें ये लगा रहा हूँ, एक मिनट देख लेता हूँ कहाँ से क्या टेम्पलेट है। ओके ओके ओके, हमारी एडिटिंग चल रही है ऊपर। यहाँ लगाता हूँ उठा के अपनी वीडियो के ऊपर। क्योंकि मैं घर बैठ। यहाँ करते हैं अब होम सर्च। अपनी इमेज के स्टिकर बनाने हो तो इसमें यूज करने के लिए मैं समझ गया, समझ गया मैं। उसके लिए चलो ये भी अच्छी चीज़ है। जो भी कोर्स। तो यहाँ पे अब क्या करोगे, जैसे आप चाहते हो अपना स्टिकर आ जाए, तो रुको भाई, क्या कर रहे हो आप, क्या कर रहे हो? इसको आता नहीं है पेस्ट करना? अच्छा चलो करो हल समस्या को। अब क्या होता है, ये पिक्चर है ना, आपकी पिक्चर है जो, यहाँ पे एक ये कैमरा का ऑप्शन है, कैमरा का जो आइकन है, इस पर क्लिक करोगे, ये देखो यहाँ पे सी यूजर आसूस एंड डेस्कटॉप, ठीक है। इस लोकेशन को मैं कॉपी कर लेता हूँ, इस लोकेशन पे एक स्क्रीनशॉट सेव हो जाएगा। ओके, यहाँ पे गया मैं, ओके, एंड ये देखो स्क्रीनशॉट आ गया आपकी पिक्चर का, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको जाके रिमूव बीजी या किसी भी ऐसे मतलब कहीं से भी आप इसका बैकग्राउंड रिमूव करोगे। यहाँ मैं गया हूँ, अब जो मैंने लोकेशन सर्च करी थी यहाँ मैं डालता हूँ, और उसी लोकेशन पे मेरे को ये मिल जाएगा। सर्च हुआ, ओपन, इसका बैकग्राउंड रिमूव, और आपके पास में ये आ जाएगा, ठीक है। आपके बैकग्राउंड रिमूव के साथ में, ठीक है, डाउनलोड फ्री, आपकी पिक्चर डाउनलोड। अब यहाँ ले आओ अपनी पिक्चर को, डाउनलोड्स में थी, आ गई। इसको उठा के मैं इसके ऊपर लगाता हूँ, जो भी मैंने टेम्पलेट यहाँ लगाया था। कोर्स कर रही हूँ, क्योंकि मैं घर बैठे ये अर्निंग अब कर रही हूँ, क्योंकि मैं अरे अच्छा, मैंने पिक्चर ही दूसरी लगा दी, मैंने ये लगानी थी। क्योंकि मैं अच्छे स्माइल करूँ, अच्छी फ़ोटो, अच्छी फ़ोटो, इसमें स्माइल स्माइल चल रही है। ठीक है,
बता देना अभी। इसका स्क्रीनशॉट लेता हूँ मैं। ये भी मुझे सेव डेस्कटॉप लोकेशन पे, इसको डबल क्लिक करके इसको सेव किया एंड दोबारा से बैकग्राउंड पे गए। अनदर पिक्चर के साथ अपलोड इमेज, ये हो जाएगा इसमें। वो क्रॉप मिल गया था आपको, क्रॉप मिल गया था। ऐसे आया ही नहीं। अच्छा, क्योंकि मैं घर अब इसके अंदर इसको मैं कर देता हूँ यहाँ पे सेट नंबर 1। यहाँ तो हम बाद में करेंगे, पहले तो इसके सराउंडिंग इसको क्रॉप कर लेते हैं नीचे के पोर्शन को। यहाँ पे जाके कस्टम करूँगा मैं, तो मैं किसी भी पोर्शन को एक साइड से कर सकता हूँ। अप्लाई, इफेक्ट में जाके बॉडी इफेक्ट, या आप यहाँ पे जाके भी देख सकते हो, इसमें आपको मिल जाएंगे ये इस टाइप से। ठीक है, बहुत सारे आपको बॉडी इफेक्ट मिलेंगे इसमें जो ऑटोमेटिक डिडक्ट करता है। ये थोड़ा ओवर है, क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरा ये पेटी है क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरा ये पेटी है अभी वही करेंगे। मैंने इसके अंदर ये अप्लाई किया, ठीक है, इसको उठाऊंगा, इसके अंदर अप्लाई करूंगा। अभी इसके अंदर इफेक्ट वो आपको बना के लेके आना पड़ेगा। अगर आपको बिल्कुल वो चाहिए बॉर्डर, तो बना के लेके आना पड़ेगा आपको कैनवा वगैरह से। क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ, अब इसके अंदर इफेक्ट, जब आपकी पिक्चर स्टार्ट हो रही है, हम थे नीचे, ठीक है, क्योंकि मैं घर यहाँ तक आने तक स्टार्ट हो रही है, तब की फ्रेम का फिर से यूज़ कर रहा हूँ। की फ्रेम का बटन क्लिक किया और जब हमारी पिक्चर यहाँ तक आई, यानी कि हमारी ऑडियो या हमारी जो भी इंफॉर्मेशन है यहाँ तक आई, इस इंफॉर्मेशन को मैं शो करूँगा यहाँ पे। क्योंकि मैं घर बैठे ही ठीक है, इसको आप फास्ट करना चाह रहे हो तो और फास्ट आ जाएगा, क्योंकि आप अगर इसको जितना ज़्यादा पास पास रखोगे। क्योंकि मैं घर बैठे क्या ग्रिड का बैकग्राउंड है, ऊपर जाके हमने स्टॉक में जाके और ग्रिड सर्च किया था, ये हुआ।
अब इसमें आ जाओ, यहाँ सर्च करो मनी। अब दो तीन चीज़ें मैं बैकग्राउंड के बीच में, हमारे फ़ोटो एंड बैकग्राउंड, इन दोनों के बीच में भी मनी दिखाना चाहता हूँ। तो इन दोनों को आप पास पास में नहीं रख सकते, एक बीच में लेयर आपको ब्लैंक छोड़नी पड़ेगी। एक छोड़ दो या दो छोड़ दो। क्योंकि मैं घर बैठी ठीक है। एंड ही अर्निंग करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरा एक बेटी है जिसकी वजह से मैं वर्क फ्रॉम होम। इसमें मेरे को जो सूटेबल होता है मैं वो कर लेता हूँ। ये देखते हैं कैसा रहता है। क्योंकि मैं घर बैठी अर्निंग। नहीं, ये तो अच्छा नहीं है, इसको डिलीट करो। कैश सर्च करते हैं तो मुझे चाहिए बहुत सारा मनी जो यहाँ होता है। क्या नहीं आएगा तो हम उस चीज़ को क्रिएट करेंगे वैसा। ये अर्निंग करना चाहती हूँ। इफेक्ट में भी कई बार मिल जाते हैं मनी का इफेक्ट, इसमें देखते हैं। ये आ चुके हैं ना बहुत सारे। और जैसे ये रहा, क्योंकि मैं घर बैठी अर्निंग करना चाहती हूँ, क्योंकि मैं घर बैठी ओपेसिटी और इसमें क्योंकि मैं घर बैठी नहीं, स्पीड ज़्यादा हो रखा है ये। नहीं आ रहा तो बाहर से ले आओ भाई। मनी कैश क्योंकि मैं घर बैठी इसमें इफेक्ट लगा हुआ है, इफेक्ट को हटाना पड़ेगा भाई। क्योंकि मैं
घर बैठे ही क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग इसको करूँगा मैं कॉपी, कंट्रोल C, 2 3, 3 बार कॉपी कर लिया इसको मैंने। वो इसलिए किया क्योंकि ये ना पूरे में आ नहीं रहा था पैसा, ये बीच बीच में आ रहा था। तो अब ये एक लेयर इधर कर दूंगा, मैं एक लेयर इधर कर दूंगा। संजू को थोड़ा सा और ऊपर कर देगा। कोर्स कर रही हूँ क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरा एक बेटी है जिस पैसा आया, क्योंकि मैं अब यहीं जाओ, वर्क फ्रॉम होम, कुछ ऐसा मिल जाए इसमें। घर बैठ संजू है और कि मैं घर इसमें आप एनिमेशन लगा सकते हो। जैसे ये पिक्चर है, यहाँ पर एक एनिमेशन का ऑप्शन होता है कि ये साइड से आई है पिक्चर, ठीक है, लेफ़्ट से आई है, ऊपर से आई है, नीचे से आई है, स्मूथनेस होती है इसमें, यहीं पे आपको मिल जाएगा। इसमें मैंने लगा दिया एनिमेशन कि ये साइड से आई है। घर बैठे ही अर्निंग करना तू क्यों हंस रहा है भाई? अर्न मनी ऑनलाइन, इसमें मैं अब 2-3 चीज़ें करूँगा। घर बैठे ही अर्निंग करना घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती स्टॉक, अब इसको बैकग्राउंड को थोड़ा सा डार्क करने की ट्राई कर रहा हूँ मैं।
पिक्चर आ गई, रोटेट किया इसको, एडजस्ट कर दो कॉर्नर टू कॉर्नर, लास्ट इसका ओपेसिटी कम करना है। यहीं पे बेसिक में नीचे आके मिल जाएगा आपका ओपेसिटी, इसको थोड़ा सा कम कर दो, डार्क आ जाएगा। हो तो रहा है। क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ तो इनके अंदर भी एनिमेशन लगा देते हैं। ये आ रहा था उधर से, सॉरी, ये कर देते हैं उधर से कि लेफ़्ट साइड से है, मनी कर देते हैं नीचे से है। अब इन सब के लिए क्योंकि मैं कुछ डिलीट हुआ है क्या? रेंडरिंग ज़्यादा हो गई तो बैकग्राउंड भी दिखना स्टार्ट हो गया, बंद हो गया। इसको स्मूथ बनाने के लिए रेंडरिंग बटन पे क्लिक किया था। अब यहाँ देख रहे हो कि आपकी लाइंस स्मूथनेस के लिए। क्योंकि मैं घर बैठ इसकी ओपेसिटी इतनी हाई क्यों होगी एकदम से? ही अर्निंग करना चाहती हूँ तो इसको तो बहुत जल्दी है भागने की। कि मैं अर्निंग करना चाहती हूँ क्योंकि घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ। एरो इसमें एरो सर्च करी मैंने, एक एरो ये लगाते हैं, इसका बैकग्राउंड चेंज, ठीक है। बैकग्राउंड चेंज करने के लिए यहाँ गए, मैटिंग क्रोमा की गायब, इसके एजेस को स्मूथ बनाओ एंड प्ले करके देखो, ये अर्निंग करना चाहती हूँ क्योंकि ठीक है। ये इसमें एडजस्ट किया एंड ऊपर वाले के लिए कोर एरो आप फाइंड आउट कर सकते हो। इसके लिए मैं ये कर रहा हूँ। इसमें सेम क्रोमा की का यूज करेंगे, क्रोमा की ऑफसेट 0, ताकि एजेस अच्छे से दिखें। स्मॉल करो, यह मैंने एक इधर रोड मैप सा बना दिया, ठीक है। और इन सब के नीचे आप कुछ इफ़ेक्ट भी दे सकते हो, जैसे मैं यहाँ आ रहा हूँ, कुछ ब्लर या ग्रेडियंट, किस पे? ये ऑलरेडी ये वो है, एनिमेटेड है ना, ये ऐसे चल रही हैं। हाँ, कर सकते हैं, थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो जाएगा। मेरा नाम संजू है और मैं वाराणसी उत्तर प्रदेश से हूँ।
और मैं डिजिटल मार्केटिंग इसलिए सीख रही हूँ या फिर जो भी कोर्स कर रही हूँ क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ क्योंकि ठीक है। अब पिक्चर क्वालिटी बहुत लो दिखाई दे रही है, तो थोड़ी सी और अच्छे से हो जाएगी जब हम इसको एक्सपोर्ट कर लेंगे। ठीक है। और इसके अंदर इवन हमने अभी तक कोई भी साउंड इफेक्ट नहीं लगाया है। आप साउंड इफेक्ट का यूज करोगे इनमें से ही जो अभी आपको मैंने दिए है। वो पेन ड्राइव का है, सब सब इन सब को हो गया। प्ले करके देखता हूँ मैं। सेम सेम है बार बार। एक ही साउंड कितनी बार है। ये वाला है साउंड इफेक्ट काम का, इसको उठा के रख सकते हैं अपन यहाँ पे। ठीक है। 16 था ना या 17? 16 17 17 है इस पिक्चर के अकॉर्डिंग यूज़ में। और देखते हैं। नहीं, ओके। इसमें से साउंड इफ़ेक्ट निकाल सकते हो। देखो कैसे निकालना है। जैसे कि ये है एक पिक्चर में, वीडियो में, ठीक है। इस पे आप आए, आपने इसको रख दिया, तो ये वीडियो के अंदर साउंड इफ़ेक्ट है। राइट क्लिक करो, डिटैच, दिख रहा है कहीं? डिटैच डिटैच कहीं नहीं दिख रहा, कहीं ना कहीं दिखेगा, इनके अंदर दिखेगा या तो। डिटैच ऑडियो, डिटैच ऑडियो, डिटैच ऑडियो किया, इसके अंदर से वीडियो साइड आ गई। वीडियो का कोई काम नहीं है हमारे साथ, ठीक है। कंट्रोल एस करके एक बार सेव कर देता हूँ प्रोजेक्ट को। अब हमारे पास में ये देखो नीचे ऑडियो आ चुकी है उसी साउंड इफेक्ट में से। घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ क्योंकि मेरा एक बेटी है जिसकी वजह से मैं वर्क फ्रॉम ऑफिस कर नहीं सकती, इस वजह। ठीक है। इसमें से आपको जो चाहिए वही देख लो। अब यहाँ पे कर रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे क्या साउंड आ सकता है? ट्रांजिक्शन। सबसे पहले अपना यहीं से यूज़ करेंगे ट्रांजिक्शन। साउंड इफेक्ट में गया मैं, यहाँ से साउंड इफेक्ट्स एंड ट्रांजिक्शन।
वुश अच्छा नहीं है, इसको उठाया, इसके नीचे लगाया। क्योंकि मैं घर क्योंकि मैं यहाँ इसके साथ में मनी आ रहा है, मनी। मनी साउंड इफेक्ट। क्योंकि मैं घर बैठी अर्निंग ठीक है, इसको बढ़ा देते हैं थोड़ा सा। क्योंकि मैं घर बैठी अर्निंग इसको साइड करो, कहाँ था? रही हूँ, क्योंकि मैं घर बैठी अर्निंग करना चाहती हूँ। अर्निंग जो एरो होती है वो स्क्रॉलिंग इफेक्ट देता है उनको। स्क्रॉल करता हूँ, ठीक है, जो एरोज होती हैं। रही हूँ, क्योंकि मैं घर बैठी अर्निंग साउंड इफेक्ट। बैठी अर्निंग करना चाहती हूँ। घर बैठी अर्निंग करना चाहती हूँ। डिटैच ऑडियो और वीडियो एक साथ में थी। अब यहाँ से हमने लिया था ना, ये वीडियो तो है एक, ये वीडियो है, इसके अंदर ही ऑडियो है, तो वीडियो का हमारा तो कोई काम नहीं है, हमें तो साउंड चाहिए अगर इसका यूज करना है। तो मैंने यहाँ से डिटैच कर दिया, यानी कि ऑडियो अलग वीडियो अलग। अब वीडियो डिलीट कर दी मैंने, ऑडियो मेरे पास में बची हुई है फाइल ये रही। इसको अगर कहीं यूज करना चाहूँ तो कर सकता हूँ। मार्केटिंग जो होता है इसका मतलब तो यही होता है कि हम अपने जो भी ठीक है, इसको कहीं यूज करना चाहो तो आप कर सकते हो, बात ये है। कर रही हूँ, क्योंकि मैं घर बैठी अर्निंग करना चाहती हूँ। क्योंकि क्योंकि मैं घर बैठी अर्निंग करना चाहती हूँ। एक लास्ट में कर देता हूँ, होम। चल ठीक है, अर्निंग करना चाहती हूँ, क्योंकि करना चाहती हूँ। ख़राब हो जाएगी ऑडियो, हो जाएगा एक बार। अर्निंग करना चाहती हूँ। आपको पूरी पिक्चर या तो आपने कोई चीज़ एडिट नहीं की हो उस पर तब करना। जब मानो आपने कुछ चीज़ एडिट कर दी, अब आप फास्ट करना चाहोगे तो सारा कुछ फिर मिसमैच, फिर से मैच करो जाके। ठीक है, हाँ, वो या तो क्रॉप करो, उसकी स्पीड अप कर सकते हैं हम, वो देखेंगे एक बार। मैं इसको अब क्या कर रहा हूँ, जितना मैंने काम कर लिया इसको एक्सपोर्ट करते हैं। कट लगा दिया मैंने यहाँ पे क्लिक करके सब चीज़ों पे, यानी कि सारी चीज़ें एक लाइन में कट चुकी है, और यहाँ पे आके सबको एकदम से सिलेक्ट कर रहा हूँ इस तरीके से। ये हो रहा है कि नीचे भी अगर कोई ऐसी फाइल होगी जो इसके बाद आती होगी, इस लाइन के बाद सारी सिलेक्ट होगी। डिलीट प्रेस से डिलीट, एंड फिर से ये प्रॉब्लम। अब इसको करता हूँ यहाँ से एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट से यानी कि अब ये सेव हो जाएगी। टाइटल का नेम, कहाँ इसको सेव करना चाह रहे हो, ठीक है। इसको मैंने जो सेव करना है वो पाथ ये है। उसके बाद में ये आपका एस्पेक्ट रेशो, इसको मैं करता हूँ यहाँ पर कस्टम की जगह मैं इसको 4K में करता हूँ या फिर अच्छा करता हूँ तो। एंड FPS इसका बढ़ा देना, एडवांस पे जाना, एडवांस पे जाके फ्रेम पर सेकंड FPS को बढ़ाना 60 तक कर देना, ठीक है, FPS को। एंड अप्लाई।
एक्सपोर्ट। देखते हैं लास्ट फाइनल रिजल्ट हमें कितनी देर में मिलेगा और ये एडिट होके कैसी दिख रही होगी। इसमें ब्लैक आ रहा है, कहीं ना कहीं मिस्टेक हुई है। एक्सपोर्ट डन। ये छोटे से फोल्डर पे क्लिक करके आप देख सकते हो फाइल डाउनलोड कहाँ है। ओके, मेरा नाम संजू है और मैं वाराणसी उत्तर प्रदेश से हूँ और मैं डिजिटल मार्केटिंग इसलिए सीख रही हूँ या फिर जो भी कोर्स कर रही हूँ क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ। मैं डिजिटल मार्केटिंग इसके थ्रू मैं घर बैठे अर्निंग करना चाहती हूँ और ये जो वीडियो है इसके थ्रू मैं बताना। अच्छा, तो यानी कि 3 मिनट की एक्सपोर्ट हुई है। कुछ पार्ट रह गया हमारा जो हमने डिलीट नहीं कर पाए, इसके बावजूद भी ये पूरा का पूरा ही रह गया। ठीक है, ये पूरा ही रह गया जो हम डिलीट नहीं कर पाए। इसको मैं एक बार हटा देता हूँ कंप्लीट को और वो पोर्शन फिर से मैं ले आता हूँ उठा के यहाँ पे। ये यहाँ आ गया। एस्पेक्ट रेशियो इसका चेंज करके कर दो रील वाला, इसको क्रॉप करके कर दो रील। मेरा नाम कर रही हूँ क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ इतना डिलीट उसी को कर लिया मैंने जितना एडिट किया। अभी देखो पूरी वीडियो को तो एडिट करने लगे तो 2 दिन लग जाएंगे। तो एक बार हमने फाइनल देखने के लिए इसको एक्सपोर्ट कर लिया। ठीक है, एंड इसके अंदर लास्ट चीज़ आपकी एक रहती है, ऑडियो में जाओगे बैकग्राउंड म्यूज़िक।
ठीक है। मैं लिखता हूँ बैकग्राउंड म्यूज़िक, ये लगा रहा हूँ लाइक, ठीक है। मेडिटेशन यही लगा रहा हूँ। डाउनलोड कर लो इसको। डाउनलोड किया, नीचे लेके आए लेयर पे, ऑडियो पे। अब इसकी शुरुआत आप कैसे करोगे? पहले तो आपका जो वीडियो है वो देख लो कितना लंबा है। इन दोनों को मैं साथ साथ ही कर लेता हूँ। अब पहले तो आपकी जो वीडियो है उतनी लंबी ही इसको रख लो, एक्स्ट्रा कट करके कोई दिक्कत नहीं है। एंड इसको यहाँ से ऐसे पकड़ा एंड यहाँ तक एडजस्ट कर दिया, ठीक है। अब आगे ले आओ अपने इस टाइमलाइन को। मेरा नाम संजू है। इसको शुरुआत कर सकते हो आप हल्के म्यूजिक से, जैसे स्टार्ट हो रहा है हल्के हल्के से। ये आपको मैंने बताया था पॉइंट, ठीक है। स्मूथ प्ले के लिए इसको हम यूज करते हैं। मेरा नाम संजू है और मैं वाराणसी उत्तर प्रदेश से हूँ और मैं डिजिटल मार्केटिंग इसलिए सीख रही हूँ या फिर जो भी कोर्स कर रही हूँ क्योंकि मैं घर बैठे ही अरे अच्छा नहीं है बैकग्राउंड साउंड, कोई और देखना पड़ेगा। ये तो ट्यूटोरियल जब आते थे उसमें आता था ना। इसको कट करके प्ले करके देखते हैं कैसा साउंड करता है। मेरा नाम संजू है और मैं वाराणसी उत्तर प्रदेश से हूँ और मैं डिजिटल मार्केटिंग इसलिए सीख रही हूँ या फिर जो भी कोर्स कर रही हूँ क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ। मेरा नाम संजू है और मैं वाराणसी उत्तर प्रदेश से हूँ और मैं डिजिटल मार्केटिंग इसलिए यहाँ सीख पर ये रही हूँ साउंड कौन सा है? मैं डिजिटल मार्केटिंग इसलिए सीख रही हूँ या फिर जो भी कोर्स कर रही हूँ क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ। मेरा नाम संजू है और मैं घर बैठे इसमें आपका लोगो अटैच करना है आपको, तो लोगो अटैच करो। लोगो आपका है जो भी ऊपर लगाया। इमेज को आप कितना भी स्प्रेड कर सकते हो, आगे तक आपकी इमेज हुई। इसको एडजस्ट किया, जहाँ भी लोगो पेस्ट करना है जोन से भी कॉर्नर में, मैंने यहाँ पेस्ट कर दिया। मेरा नाम संजू है। ठीक है। लोगो को थोड़ा सा हाईलाइट करने के लिए इसके अंदर आप एक ग्लिच इफेक्ट दे सकते हो। ग्लिच इफेक्ट में ये ऐसे मूव करता रहेगा। मैं वाराणसी उत्तर प्रदेश से हूँ और मैं डिजिटल मार्केटिंग ठीक है। इसलिए सीख रही हूँ। एक है शेक इफेक्ट, उसमें ऐसे करके हल्का हल्का शेक होता रहता है, इस टाइप से। मार्केटिंग इसलिए सीख रही हूँ या फिर जो भी कोर्स कर रही हूँ क्योंकि मैं घर बैठे ही थोड़ा सा दिख कम रहा है यहाँ पे आपको। अर्निंग करना चाहती हूँ। और इसमें फाइनल क्या चीज़ें रह गई? मेरा नाम संजू। ठीक है। फाइनल एक्सपोर्ट संजू,
फाइनल। मत बनाओ, मत इंट्रो देखो, आज के टाइम पे इंट्रो चलते ही नहीं है। पहले था इंट्रो का ट्रेंड, अब इंट्रो आप 15 सेकंड का 20 सेकंड का इंट्रो दोगे ना, तो मेरे को नहीं लगता वो एंगेजिंग होता है, उसको लोग स्किप कर देते हैं ऐसे। ठीक है, हाँ एक आप छोटा सा बना सकते हो, जैसे कि आपको मैं दिखा देता हूँ। अब ये चीज़ बना सकते हो। क्या वो हाइलाइटेड पार्ट आप बना सकते हो। हम्म, क्या नहीं, कुछ दिखाना मेरे को कैसा आप कह रहे हो। कुछ दिखाना मेरे को, वो वीडियो कहाँ गई वो। चलो इसी में से निकालते हैं। मैं समझ गया, वो हाइलाइटेड होती है वो इंट्रो, वो एक छोटा सा पार्ट वो कट करके इसका ही आगे लगाते हैं। वो सिलेक्ट कॉपी, हाँ जैसे कि आपने क्या किया, ये चाहिए था। जो भी कोर्स कर रही हूँ, क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ। ठीक है, आपने ये किया, घर बैठे क्योंकि ये इतना, या फिर आपको इससे लेके इतना आपने बीच का किया। अब मैं इसमें पूरा ही कर लेता हूँ, ठीक है। कंट्रोल सी किया, अब बिल्कुल आगे लेके आना चाहते हो तो इसको बिल्कुल आगे ले आओ और पेस्ट कर दो। कंट्रोल वी, यहाँ से कंट्रोल सी किया, यहाँ के पेस्ट कर दो। क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ। मेरा नाम संजू है और मैं वाराणसी उत्तर प्रदेश से हूँ, और मैं डिजिटल मार्केटिंग इसलिए सीख रही हूँ या फिर जो भी कोर्स कर रही हूँ, क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ। ठीक है, अब मैंने एक और वीडियो यहाँ से डाउनलोड किया है। इंट्रोडक्शन की अगर बात कर रहे हो तो आप एक छोटा सा बस अपने बारे में बता सकते हो इस टाइप से। बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ। इसके अंदर एक ग्लिच इफेक्ट और दे देते हैं।
एंड एक्सपोर्ट। अपनी अपनी वीडियो कल एडिट करके लेके आना भाई सारे। टाइम लगेगा अगर आप अभी हमने नहीं लगाई नीचे, जहाँ पर आपको नीड लगे कि यहाँ पर मुझको ऐसा साउंड करवाना है। ये हमारी फाइनल वीडियो रेडी। पहले वाली वीडियो डिलीट कर देते हैं जो भी हमने बनाई थी, स्पेस स्टोरेज इश्यूज़। मेरा नाम संजू है और मैं वाराणसी उत्तर प्रदेश से हूँ और मैं डिजिटल मार्केटिंग इसलिए सीख रही हूँ या फिर जो भी कोर्स कर रही हूँ क्योंकि मैं घर बैठे ही अर्निंग करना चाहती हूँ। ओके, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर रखा है आप लोगों ने? टेलीग्राम ज्वाइन कर लो ये वाला। इसमें मैं चीज़ें भेजता रहता हूँ एंड इसमें एक फ़ाइल पड़ी है, इसका लिंक शेयर कहाँ से हो रहा है? ये टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, इसके ऊपर मैं कुछ ना कुछ भेजता रहता हूँ। लिंक मिल नहीं रहा यार इसका। ऐसा लिंक नहीं आ रहा। सर्च करना है डिजिटल फैक्ट्री के नाम से। इसके अंदर एक एप्लीकेशन है, वो आपकी वीडियो को एनहांस कर देती है डबल आपकी। जैसे कि इसके अंदर पिक्चर क्वालिटी बहुत लो है ना, इसको मैं बहुत हाई करके सेंड करूँगा। एक बार मैडम से फ़ोन लेके आना। मैडम फ़ोन देना एक बार।